एक दिन टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे। अचानक उन्होंने बच्चों से एक सवाल पूछा, बच्चों बताओ कि दुनिया में सबसे ज्यादा तेज क्या चलता है। सभी बच्चे सोचने लगे। तभी एक लड़का खड़ा हुआ और बोला, टीचर सबसे तेज हवा चलती है। टीचर ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, लेकिन इससे भी तेज कुछ और है। दूसरा बच्चा बोला, सर रोशनी सबसे तेज चलती है। टीचर ने कहा, यह भी ठीक है, लेकिन इससे भी तेज कुछ और है। अब सभी बच्चे हैरान हो गए और सब सोचने लगे कि इससे तेज क्या हो सकता है। तभी क्लास का सबसे शरारती लड़का उठ खड़ा हुआ और बोला, जानने से पहले अगर आप एक हेल्प करने वाले इंसान हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सर आप सब गलत बता रहे हो। दुनिया में सबसे तेज तो लूज मोशन का आना है, जो किसी लंगड़े इंसान को भी तुरंत लैट्रिन में पहुंचा देते हैं।